हेलो गाइज, आज हमारे पास एक डीडी फ्री डिश का कार्ड है। आप सभी जानते हैं एसके कंपनी का कार्ड है और इसमें प्रॉब्लम है कि इसमें साउंड आईसी इसकी जो होती है वो ख़राब है। तो आज हम इसकी साउंड आईसी चेंज करेंगे, वो भी बिना ब्लोवर यानी बिना हीट गन के आयरन से। तो वो हम कैसे करेंगे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाता जाऊंगा और आप देखते जाएंगे। तो आईसी आप सभी को पता है कि हमारी जो आईसी लगी हुई होती है वो ये है। हमारी जो आईसी है वो यहाँ पे लगी हुई है। मैं आपको जूम करके दिखा दूँ। आईसी जो है हमारी वो ये है, पर इसके आसपास बहुत सारे कंपोनेंट लगे हैं, जैसे फ़िल्टर लगे हैं और ये कैपेसिटर लगा हुआ है और यहाँ पे भी फ़िल्टर लगे हुए हैं, रेजिस्टेंस लगी हुई है और ये यहाँ पे एक हमारा जैक भी लगा हुआ है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले कि हमारा कोई भी जो कंपोनेंट है वो ख़राब ना हो, कैपेसिटर हमारा ख़राब ना हो। तो हम सबसे पहले तो इस कैपेसिटर को निकालेंगे ताकि इसके आसपास जो है जगह बन जाए, है ना। तो सबसे पहले हम ये कैपेसिटर निकालेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो ये जो हमारा कैपेसिटर लगा है आप देख सकते हैं हमारे पास, इसको इधर से मैं पकड़ लेता हूँ और ये हमारा यहाँ पे कैपेसिटर लगा हुआ है। तो हमने अपना कैपेसिटर तो जो है निकाल लिया है। तो अब आप देख सकते हैं हमारे पास काफ़ी जगह हो चुकी है, आराम से इसको आईसी को हम निकाल पाएंगे। तो इसको अगर हमें आयरन से निकालना है, क्योंकि मैं हॉट गन का यूज़ करता हूँ, हॉट गन से तो हम आपको पता है 2 मिनट नहीं लगते। और ये हमारी मैं हॉट गन यूज़ करता हूँ, पल्स TM गोल्ड 850 इसका नंबर है। तो मैं तो ये वाली ज़्यादातर यूज़ करता हूँ और इसको हीट किया और आराम से चिमटी से पकड़ के उठा लिया। पर आज मैं आपको निकालूँगा इसको आयरन से, है ना। तो अब इसको निकालने के लिए हमें सबसे पहले चीज़ तो आयरन हमारा अच्छी तरीके से हीट होने वाला, अच्छा कम से कम 35 वाट या 60 वाट का होना चाहिए। ठीक है, 35 वाट हो तो ज़्यादा बेटर है। 60 वाट होगा तो आपको थोड़ा ध्यान से करना पड़ेगा क्योंकि हीट ज़्यादा होता है। पर अगर आप 25 वाट ले रहे हैं तो वो उससे निकालना थोड़ा दिक्कत हो जाती है, क्योंकि वो अच्छी तरीके से ना तो हीट हो पाता है और ना ही वो इसको निकाल पाएगा अच्छी तरीके से। तो सबसे पहले तो चलो हम इस पे पेस्ट लगा लेते हैं थोड़ा थोड़ा। हमें इस पे थोड़ा थोड़ा सोल्डर लगाना है, इस साइड में भी और इस साइड में भी। और ऐसे सोल्डर लगाते हुए ये आपकी आईसी जो है आराम से निकल जाएगी। तो मैं इसमें वो आईसी लगाऊंगा। तो इसको अच्छे से आप थिनर से साफ़ कर लें। तो मैंने आपको निकालना बता दिया। आप सोल्डिंग भी कर सकते हैं इसको डायरेक्ट, और या आप इसको ब्लोअर की मदद से भी लगा सकते हैं। जिन भाई के पास ब्लोअर नहीं है तो वो अपना आयरन से भी इसको लगा सकते हैं। तो आप दूसरी आईसी निकालता हूँ तो वो इसमें लगाएंगे। तो ये एक आईसी हमारे पास रखी हुई है, मैंने निकाल के रखी हुई थी, तो हम इसमें ये लगाएंगे। बस आपको ये ध्यान रखना है ये उल्टी ना लगे। तो आप देख सकते हैं हमने इसमें आईसी चेंज कर दी है। अब बचा हमारा कैपेसिटर। हमें कैपेसिटर भी लगाना है, तो उससे पहले हमें यहाँ से जो हमारी ये प्रिंट है ये साफ़ करने पड़ेंगे, उसके बाद हमारा इस पर कैपेसिटर लग पाएगा। तो उसके लिए चलाना है। दोनों पिनों को मोड़ के, एक इस साइड को मोड़ दें, एक दूसरी साइड मोड़ दें।
अच्छी तरीके से सोल्ड कर लें। बीच में ध्यान रहे कि बीच में से ये मिले ना। और सोल्ड होने के बाद इसको अच्छे से सफाई करके आपका कार्ड बिल्कुल रेडी है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें।